तो भाजपा और आजपा तो ये सब बिल्कुल चले जाएगी, ये सब कूड़े में चली जाएगी। आयतन अखिलेश सरकार में कम से कम जो है सड़कें और 60 साला और गली और जो मतलब जो चीज़ रहा है, मतलब सुनवाई जो है जहाँ जाओ तो मतलब सुनवाई होती थी। कि सर जो हमारी तो बिल्कुल भावना है कि मतलब अखिलेश यादव की आएगी सरकार। देख लीजिए सब टटिया सब लागी हैं, तो कोई सुनवाई नहीं है जो मतलब हमको जो आवास मिले। कीमत तो कोई सुनवाई ही नहीं है। अच्छा। इस सरकार में भाजपा और योगी और मोदी के सरकार में कोई सुनवाई नहीं है। नमस्कार, मैं हूं मोहित और आपकी आंखें जम चुकी हैं भारत एक सोच के चैनल पे। उत्तर प्रदेश के अंदर आवास के तौर पर अभी तक कितने घरों में आवास पहुंचा है, ये दिखाने की हम आपको कोशिश कर रहे हैं। खैर, आप पीछे देख सकते हैं राजा दशरथ जैसा महल बना रखा है। यहाँ पे लुक ऐसे कि मानो श्री राम प्रभु अंदर से बाहर निकलने वाले हैं। इनको आवास के नाम पर कितनी बार अभी तक झूठी दिलासा दी गई है सरकार द्वारा। आइए मेरे साथ। ये आपने कभी आवास के लिए या फिर शौचालय के लिए या फिर बिजली कनेक्शन के लिए या फिर सरकारी किसी तरह की कोई योजना के लिए अभी तक आपने क्या किया? साहब जो है कि योजना मतलब जो है हमको मिली कुछ हो नहीं है। मतलब जो है कि यहाँ जो है कोशिश तो सबसे कई डरा है, मतलब कोई नहीं हमको दिया है। अच्छा, कोई मतलब नहीं कि जहाँ तक आपकी पहुँचने की हाँ सब जगह मतलब जो है हम कोशिश किया है। हाँ। कोई लोग नहीं सुनाई किए। यूँ कहें कि हाँ जो है कि हम तुम्हारा काम हो जाएगा। हाँ। और बेटा मतलब परेशान न हो। अब बताओ हमारे साथ मतलब सब लोग 7-9 जने हैं, 10 लोग बताओ। 9 लोगों का परिवार है ये भैया। आए और हमको मतलब हम लोगों को कुछ नहीं मिल रहा है कहीं से। खाली एक शौचालय मिल गया है और सिलेंडर मिल गया है। अच्छा, शौचालय सिलेंडर मिला है आपको? बस इतना है खाली। अच्छा, उन्नाव क्षेत्र में जब से आया हूँ यहाँ पर, खैर मुझे लोगों के पास शौचालय और सिलेंडर, शौचालय बहुत कम, सिलेंडर हर घर में लगभग मुझे मिला है। चलो ठीक है, लेकिन सिलेंडर का मूल्य क्या है? आप उसमें गैस वगैरह तो भरवाते होंगे सर? अरे साहब जो है भरवाएगा मतलब जो है कि 800 रुपये का सिलेंडर बेच रहा है, तो कहाँ से भरवाए? बताओ 9 आदमी 10 आदमी खर्चा मतलब कहाँ से लाए? अच्छा, आप करते क्या है सर? सब करते क्या, मजदूरी करते हैं। कि 2 करोड़ नौकरियां देने का वादा मोदी सरकार ने कर दिया था, क्या आपको अब उम्मीद दिखाई दे रही है कि वो जो वादा किया था वो वादा नहीं पूर्ण कर पाएंगे सर? वो वादा नहीं पूर्ण कर पाएंगे। मतलब जो है कि अब क्या पूर्ण करेंगे? जो है कि अब जो है कि अब उनको वोट ले लिया है और जो है उनको काम हो गया है। अब बताओ कैसे मतलब वादा पूर्ण करेंगे? मतलब कि एक लालच दिया गया, बस खाली लालच दिया है, लॉलीपॉप पकड़ा दिया बस और वो सत्ता में बैठ गए, बस उसके बाद में खत्म, बस खत्म है। और बताओ हम लोगों को जो है कि जो लालच ना होता तो बताओ सब मकान और घर ये सब गिरा पड़ा है, तो कहाँ से मतलब हम लोग करें? बताओ 9 आदमी 10 आदमी खर्चा मतलब पूर्ण करें, कहाँ से पूर्ण करें? जी मैं एक बात आपके सामने दोहरा दूं कि 9 लोगों का परिवार है। इस घर में बच्चे से लेकर के बुजुर्ग तक हैं। हाँ, की दवा हो रही बूढ़े के देखो पर बीमार हैं। अच्छा। हाँ बीमार हर महीने दवा होती है। अच्छा माँ जी, आपका 60 साल वगैरह मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? 60 साल हमका मिला है। अच्छा, वो इस सरकार से मिल रहा पहले से? सरकार से नहीं, अखिलेश के अखिलेश के सरकार से अखिलेश की सरकार से इनको 60 साल मिल रहा है। इमा कुछ न हुआ है। इमा जो कहा 1 पैसे भी हमारा यहाँ कोई काम नहीं हुआ है। अच्छा। हाँ, खाली बस जो है जो लोग आते हैं मतलब यही कहते हैं जो आप मतलब सब लोग वोट दो, हमारी जो सरकार आएगी तो हम जो है अच्छा काम करेंगे। अच्छा। जो खाली मतलब जो है जब इलेक्शन हो जाता है उसके बाद में मतलब कोई नहीं आता है, फिर जो है चले जाते हैं। देखो साल भर गिरा पर आदमी तो बीमार पड़ा है, हर महीने दवा लाओ। अच्छा। हाँ, हर महीने पूछो। अच्छा माँ जी, जब वोट लेने की जब बारी आती है तब आपके पास आते हैं लोग कि नहीं आते? आते हैं, वोट मांगने आते हैं। अच्छा माँ जी, जैसे आपने कह दिया कि हम नहीं जाएंगे, तब कैसे आपको क्या लालच दिखाने हैं? पैसे वगैरह तो नहीं देते माँ जी? नहीं, पैसा ऐसा नहीं देते, कब नहीं देने, वोट दया है ना, पैसा नहीं देने। तुम्हारा काम हो जाएगा। हाँ, काम हो जाएगा। अच्छा, हाँ क्या कह रहे हैं आप? मतलब जो है कि जो है जिसे आप आए तो कहें भाई जी हमको देखिए, मतलब जो है हमारे साथ मदद करो, हम जो है तुम्हारा मतलब मदद करेंगे। जब हम करेंगे तो जैसे हम कहे थे हमारे साथ जो है सब कच्चे मकान बने हुए हैं, तो कहें जो है आपकी जो हमारी सरकार आएगी हम जो रहेंगे तो तुम्हारा काम जो हम करेंगे। और यहाँ जो है जब काम हो जाता है तब यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। आयतन अखिलेश सरकार में कम से कम जो है सड़कें और 60 साला और गली और जो मतलब जो चीज़ रहा है, मतलब सुनवाई जो है जहाँ जाओ तो मतलब सुनवाई होती थी। इमा तो कोई सुनवाई ही नहीं है। अच्छा। इस सरकार में भाजपा और योगी और मोदी के सरकार में कोई सुनवाई नहीं है कि हम लोग जो है बताओ कौन हिसाब से रह रहे हैं, हम ये लोग जानते हैं। न परिवार चला पा रहे हैं, न कहीं मतलब जो है घर समझे बनवा पा रहे। आप देख लो जो
सब टटिया सब लागी हैं, साल भर तो इनसे कोई सुनवाई नहीं है जो मतलब हमको जो आवास मिले। अच्छा, आप क्या कभी ब्लॉक या फिर सांसद जी से मुलाकात की, विधायक जी से, या फिर जब सांसद जब यहाँ जब आते हैं कभी नहीं, ना कहीं बैठक में आते हैं, ना कहूँ बैठक है उनकी, ना कहूँ कुछ है, तो हम कहाँ से मतलब किसको हम मिले जाए के हैं सर, समझो। अब बताओ हम कौन हिसाब से मतलब मिले उन लोगों से, जब या तो कहीं पे अड्डे डालें या बैठक करें तो हम उनसे मिलें, तो वो लोग जब खाली वोट लेने के टाइम आ जाते हैं कि हाँ भैया आपके जो दो सब लोग, हम लोग तुम्हारी सुनवाई करेंगे, और फिर उसके बाद चले जाते 5 साल लिए। अब बताओ कहाँ से मतलब जो है उनको मिले हैं। अच्छा सर, अगर जो इस तरह का माहौल रहा तो 2022 में सर कौन आएगा? जी सर, जो हमारी तो बिल्कुल भावना है कि मतलब अखिलेश यादव की आएगी सरकार। अखिलेश जी की साइकिल दौड़ेगी अब की बार? जी वही आएंगे, और जो है भाजपा वाजपा तो ये सब बिल्कुल चले जाएगी, सब कूड़े में चली जाएगी, ये जरूर है सर। ये देख सकते हैं, ये एक आक्रोश है जो लोगों के अंदर बन चुका है बीजेपी को लेकर के, या फिर उत्तर प्रदेश योगी सरकार को लेकर के। विकास के नाम पर अभी तक बीजेपी सरकार ने कुछ नहीं किया है। भाई साहब ने बोला, आपने बहुत अच्छे से सुना इनको, माँ जी ने भी अपनी समस्याएं बताई। इन फसल के बारे में सर कुछ मुझे बताइए। फसल के बारे में सर, हम 12-1 बजे तक की जो है खेत में रहते हैं, रात भी मतलब वहाँ जो है कि बचाते हैं, सांड जो आते हैं अभी मारे भी दौड़ते हैं, तब भी हम लोग उनको जो है मतलब जो है कि लाठी ले मतलब हम लोग रपटाते हैं, तब भी जो कभी कभी जो है सब खेत सब चर गए हैं, किनारा किनारा बिल्कुल सब। और गौशाला भी कहीं नहीं बना हमारे यहाँ गाँव में, कोई सुनवाई नहीं है इस चीज़ में। अच्छा, मतलब कि आपने देखा कि यहाँ पर समस्याएं कितनी हैं लोगों की। और मैं फिर से एक बात बताना चाहूँगा कि मैं उन्नाव के अंदर जमा हुआ हूँ और आप भी जमे थे अभी तक भारत एक सोच के सेट पे। बने रहे हमारे साथ, हम ऐसे ही सच्चाई से आपको रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहे भारत एक सोच, क्योंकि ये खबर है आपके गाँव की, आपके शहर की, आपके कस्बे की। कैमरा पर्सन सज्जन के साथ मोहित, उन्नाव।